असलमक आज का भी ये गुफ्तु शुरू इस तरह होगी कि अज़ीज़ों और दोस्तों से शिकवा जी हाँ अज़ीज़ों और दोस्तों से शिकवा ये गुफ्तु जो हमने शुरू की इसका मतलब ही ये था कि हम कुरान और सुन्नत की बातें लोगों तक पहुंचाएं और मैं मेरे लिए मुमकिन नहीं था कि यहाँ से ये यह बनाऊं और वहाँ तक लोगों को पहुँचाऊँ उसके लिए मैंने अपने अज़ीज़ अकरबा से गुज़ारिश की कि ये मैं भर कर अपने यहाँ पर लोड करता हूँ यूट्यूब पर इसे और वहाँ से आप आपसे कहा था मैंने कि लोगों को लोगों को मुतवजा करो इस काम के लिए ना आज की दुनिया अगर आप गौर से देखें कमर्शल और एडवरटाइज की दुनिया है हर बड़ी बड़ी कंपनी अपनी प्रोडक्ट इस एडवरटाइज के जरिए मुतारफ कराती है इसीलिए मैंने अपने सबसे पहले दर्श में कहा था आज दिन की छोटी सी बात दूसरे लोगों तक पहुंचाना अल्लाह ने बहुत आसान कर दिया है ऐसे जराए हमें मुहैया हैं जिसके ज़रिए हम अपनी बात एक अच्छी बात एक साले क़ौल कोई हदीस का टुकड़ा कुरान की कोई आयत तो लोगों तक पहुंचा सके और इसके लिए कंपनियां कितना खर्च करती हैं मेरे पास सिवाय ये कि अल्लाबह हो व तला जैसे कहा कि यफ़ कौली ऐ मेरे रब मेरे लिए आसान कर दे कि मैं जो बात कहूँ लोग उसको समझ सके ना और आपसे मेरी गुजारिश थी दो महीने से ज़्यादा हो गए हैं ये हमें बात करते हुए मगर अब भी जब मैं देखता हूँ तो एक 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 दर्श को कभी कोई सुनने वाले तीस होते हैं कभी चालीस होते हैं ये एक दिल दुखाने वाली बात है या आज की दुनिया में मतलब अगर कोई चीज़ किसी काबिल नहीं है तो वो दीन की बात है अल्लाह का ज़िक्र ऐसा है कि वह नावजिल्ला में जालिक कि वो किसी काबिल नहीं है कोई ख़बर भी हो तो एक घंटे में लाखों लोग उसे शेयर कर लेते हैं मगर हम ये जो बात कर रहे हैं जिसका जिक्र सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करना है और वो बात जो लोग कोई नहीं कर रहे वो आप तक पहुंचाना है मैं ये दुख के साथ इस बात ये बात घड़ी घड़ी में दोहराता हूँ कि मस्जिदों के मिंबरों से भी ये बात नहीं की जाती सिर्फ कहानी सुनाई जाती है लोगों को बड़ी बड़ी मस्जिदें बड़े अच्छे खासे जो बड़े बड़े अहल इलम हैं वो भी खुतबा करेंगे तकरीर सुन करेंगे कुरान की किसी आयत से बाद में एक कहानी ले आएंगे आधा घंटा कुरान कहानी का एक एक जुज़ ऐसे पैर उठाया ऐसे कदम ऐसे छीक आई ऐसे साफ साफ साफा अच्छा किया इधर देखा उधर देखा डेढ़ घंटे में अभी दो दो हफ्ते पहले कहीं जुम्मे की नमाज में पढ़ना पढ़ना चला गया खतीब साहब ने क़ुरान बिल्कुल कुरान की आयत पढ़ी उन्हें और उसके एक एक लफ्ज़ को जो कि जिसकी तशरी का तश्री करना मतलब लोगों के लिए समझ में आने वाली बात नहीं थी उसको पूरा आधा घंटा लगा दिया उन्होंने क्या लेकर उठते हैं मतलब ना कुरान का वर्ष अगर मैं कहूं तो उसमें मुझे बताना चाहिए कि क्या सबक होना चाहिए कुरान में हजरत यूसुफ का किस्सा है उसमें खाली मैं हज़रत यूसुफ़ को यही बताता रहूं कि भाई उठाकर लाए कंधे पर उठाए फिर कुएं के किनारे पहुंचे कुएं के किनारे पहुंचकर कर उन्हें ऐसे उतारा ऐसे धक्का दिया ऐसे आवाज़ आई ये सारी इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है कि कोई लोग इससे कोई बात समझ सकें मेरा मकसद यही था कि मैं किसी तरह ये बात पहुंचा सकूं मगर जैसे मैंने अर्ज़ की कि, कि कभी कोई तीस लोग देखने वाले होते हैं उसे कभी चालीस लोग देखने वाले होते हैं अल्लाह का कलाम क्या इसी काबिल है मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों मेरे घर वाले मेरे दोस्त देखें आपको उसमें क्या अच्छा नज़र आता है वो अपने किसी जानने वाले को फॉरवर्ड करें उसे कहें कि वो अपने किसी जानने वाले को फॉरवर्ड करें ये हमारा कारोबार नहीं है इसमें हम कोई चीज़ बेच नहीं रहे ये अल्लाह का पैगाम है ये आपकी जिम्मेदारी है मेरी भी ज़िम्मेदारी है आप कुछ नहीं कर सकते मैं अब इसको पंद्रह मिनट से भी छोटा कर रहा हूं आप लोगों को अगर पंद्रह मिनट देखने में तकलीफ होती है मैं कोशिश कर रहा हूँ इसको दस मिनट से भी आज कम कर ना। मेरा मकसद ये है कि किसी तरह ये पैगाम लोगों तक पहुँचे कानों के ज़रिए शऊर और दिल तक पहुँचे हमें मालूम हो कि इस दुनिया में हम कौन हैं ये कुरान क्या है हमसे क्या चाहता है इस दुनिया को अल्लाह के अल्लाह ने आबाद किया उसका मकसद क्या था इस कायनात में मेरा और आपका क्या मुकाम है ज़मीन पर मैं और आप इसी तरह आए हैं जैसे कबूतर आया था या कोई और अलग मकसद है हमारा ये बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आप सिर्फ खुद भी नहीं देखते मेरे ख्याल मेरे घर वाले अगर देखें तो कम से कम साठ से सत्तर तो गड़े मेरे जो होश संभालने वाले बच्चे हैं मेरे अजीज़ अक्रब आए वही देख सकते हैं इसको मेरी हैं मेरी भांजी हैं जो स्कूलों में टीचर हैं स्कूलों में जो बड़े बच्चे हैं उन तक पहुंचाएं अपनी टीचर को पहुंचाएं दोस्तों को जहां और कोई दूसरे शहर में दोस्त रह रहे हैं उनको पहुंचाएं है इस बात को ना उन्हें बताएं भाई अल्लाह का पैगाम है सुने बहुत लाजिम है हमारे लिए कि किसी तरह हमारी दुनिया बदले ये पैगाम है जो मैं देना चाहता हूं दस मरतबा कह मैं बता चुका हूं मेरी कोई माली मनफा दुनिया का दुनिया का कोई हसूल नहीं है इसके लिए मगर आप भी इस कारोबार में शरीक हो जाए इससे पहले भी अल्लाह के रसूल सलाम की हजतुल के मौके पर जब आपने बा, अपने बात की अपना खुतबा फरमाने के बाद आप तो ने फ़रमाया फ़युब फ़यु फ़य युब, शाह फयुबल शाहिदुल गायब या मेरे साथियों मेरे कंपेनियन या मेरे साहबा आज जो शाहिद हैं यहाँ पर आज जो सुन रहे हैं वो इन्हें उन तक पहुंचाते हैं जो गायब हैं जो बाद में आने वाले मेरी भी यही गुजारिश है आपसे कि ये बात जो आप सुनते हैं आप जब सुन रहे होते शाहिद हैं आप इस बात के ये कारैर है आपके लिए इन शरूर आपका आपके लिए अजर लिखेगा कि आपने एक अच्छी बात को दूसरे लोगों तक पहुंचाया। याद रखिए हर भलाई जो हमारे मुंह से निकले हमारे हाथ से कहीं आधा हो या हम पैरों पर चल कर जाए उसके जरिए ये भलाई कहीं तो पहुंचाएं ये सब भलाई के जरिए हैं जिनका असर अल्लाह के यहां मौजूद है इस कार्य खैर में अब जरूर हिस्सा नहीं से आगे बढ़ाए बात को ये मैं नहीं कह रहा कि हर दर्ज को आप फौरन फारवर्ड करें अगर कर सकते हैं यह भी अच्छा है मगर इनमें से कोई दर्श बाज ऐसी बात होती है हर आदमी की जहन को समझने वाली सलाहियत अलग है कोई गुफ्तु को किसी को किसी वजह से पसंद आती है कोई दूसरी गुफ्तगु को किसी को किसी और वजह से पसंद आती है आप उस हर गुफ्तु को किसी को आगे भेजें कितनी देर लगती है आपको एक पैगाम भेजने में और एक छोटा सा नोट लिखने में कि मेरी तरफ से इसे देखिए और ज़रूर बताइए फिर ना अल्लाह ताला मुझे और आपको तोफ़ी दे कि हम उसके उसकी बात को दूसरों तक पहुंचा सकें व मै नाबला आखिर दावाना अनिलहमदुल्ल रबी दोबारा थोड़ी ऐड कर देता हूँ कोई काल ऐड हो गई थी इसमें कि यही मकसद है इस बात को दूसरे तक पहुँचाएँ जो दर्श भी आप सुने गौर करें हमारे यानी अंदाजा लगाएं कि फिर वही मसला आ जाता है कि मैं कहूंगा कि मेरी बरादरी मेरी बरादरी कितने लोग हैं कराची में शाहपुर में लहिया में उन्हें सिर्फ ए, एक एक मैसेज है कि जरा देखे भाई आप देखें तो सही आप एक मिनट पढ़कर तो देखें किसी शख्स से आपको चिड़ हो सकती है अल्लाह के पैग़ाम से तो चिड़ नहीं है आप खोल के देखें इसमें अल्लाह का पैगाम है कि नहीं और ये जरूर मैसेज दे भाई कि जहीर भाई से अगर चिड़ है तो भरे भले चिड़े उनसे ये कलाम अल्लाह की बात कर रहे हैं दीन की बात कर रहे हैं इससे तो कोई मुखालफत कोई चिड़ नहीं है ना हाँ अगर किसी को भी कभी भी कोई दिल आज़ारी की बात वो बात जो अल्लाह ने ना कही और मैं ये कहूँ नाउजुबिल्लाजाल के अल्लाह ने यह कहा है कि अल्लाह के रसूल सलाम की तरफ कोई बात नामुमकिन है किसी मुसलमान के लिए कि वो बात अल्लाह के रसूल की तरफ मंसूब करे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना फरमाई कोई भी गलत बात है मुझे मुझे मुतनबा करें ना मगर सिर्फ़ कलाम अल्लाह या एक अच्छी बात सिर्फ़ इस वजह से नहीं कहते कि जहीर भाई के मुंह से सुनना आपको मुनासिब नहीं है यह आपकी मर्जी है मगर कोशिश करें ज़रूर मैं अपने अजीजों से दोस्तों से कह रहा हूँ कि इस बात को दूसरे तक पहुँचाएँ और ये ज़रूर लिखें आप उनसे कि भाई हो सकता है यही भाई से कोई चिढ़ो आपको मगर कलाम अल्लाह से और रसूल आलतम के कौल से तो आपको कोई चिढ़नी होनी चाहिए ना हम सिर्फ दीन की बात कर रहे हैं आज के माहौल में बहुत लाजिम है कि हम सुने इसे ना जाने कौन सी बात हमारे दिल में उतर जाए और हम अल्लाह को राज़ी करने वाले आमाल करने वाले बन जाएँ व आखिर रबालमी